संविधान सूत्र न्यूज सत्य न्याय हीच आमची शक्ती सिंधी समाजाच्या चा पवित्र चालिया उत्सवाला चालिया मंदिरात सोळा दिवसापासून सुरू झाला आहे चाळीस दिवस मंदिरात भजन आरती आदी कार्यक्रम सुरू राहणार असून सिंधी बांधव श्रावण महिन्याप्रमाणे आपले व्रत सुरू करतात उल्हासनगर कॅम्प नंबर पाच येथील चालिया मंदिरात एकतीस जुलैपासून चाळीस दिवसाच्या व्रताला सुरुवात झाली सिंधी समाज चाळीस दिवस उपवास करून भगवान झुलेलाल यांची पूजा अर्चा करतात प्रसिद्ध चालिया मंदिरात चाळीस विविध कार्यक्रमाचे आयोजन करण्यात आले असून चाळीसाव्या दिवशी पाण्याच्या हौदात मटके फोडून सिंधी बांधव व्रत पूर्ण करतात मंदिरात पाकिस्तान येथील चालिया मंदिरातून आणलेली ज्योत गेली पंच्याहत्तर वर्ष अखंडतेवत आहे पवित्र ज्योत पाहण्यासाठी व झुलेलाल यांचे दर्शन घेण्यासाठी देशविदेशातील लाखो सिंधी बांधव चालिया मंदिराला भेट देतात विशेष म्हणजे चालिया उत्सवामध्ये सिंधी समुदाय अन्वानी अर्थात पायी चालतात मात्र हाकेच्या अंतरावर असलेल्या चालिया मंदिराच्या आजूबाजूच्या मुख्य रस्त्यावर खड्डेच खड्डे असल्याने नाराजीचा सूर उमटत आहे मटके घेऊन यामध्ये महिलांचा सुद्धा सहभाग बहुसंख्य असतो ही बाब उमपाच्या निदर्शनास कधी येईल असा सवाल सिंधी बांधवांनी केलाय उत्सवासाठी लाखोंची रोषणाई मात्र मुख्य रस्त्यावर खड्डेच खड्डे विद्यमान आयुक्त तथा प्रशासकीय अधिकारी या उत्सवाला भेट देऊन गेले तरी मनपा प्रशासनाला अद्यापर्यंत जाग कधी येईल असा सवाल सिंधी बांधव करत आहे चालीस दिनों का पूज्य चालिया मंदिर साहब का मेला रहता है हमारे सिंधी भाइयों ने मुझे बताया कि यहाँ से महिला बुजुर्ग बच्चे मंदिर में मत्था टेकने आते हैं तो यहाँ पे इतने ये बड़े बड़े जो खड्डे हैं इन खड्डों में कभी गाड़ी स्लिप मार के किसी महिला के पास बच्चा होता है वो गिरता है कभी कोई गाड़ी बंद हो जाती है यहाँ पे 100 मीटर के दायरे में पूज्य चालिया मंदिर साहब का मंदिर है बड़ा पूरे वर्ल्ड से यहाँ पे चालिया साहब के यहाँ पे मंदिर में मत्था टेकने लोग आते मगर महानगर पालिका जो के इतना बड़ा लाइटिंग का खर्चा किया है मंदिर वालों ने इतना बड़ा लाइटिंग लगाया है लेकिन महानगर पालिका को तो ये खड्डे नहीं दिखाई दे रहे कल परसों में एक महिला अपने बच्चे को लेके यहाँ पे गिर गई तो हमारे सिंधी भाइयों ने मुझे बताया मैं बोला ठीक है हम हमारे न्यूज वाले भाइयों को बोलते और जो सोया पड़ा है प्रशासन महानगर पालिका का उसको जगाते हैं और जल्द से जल्द ये खड्डे इस चालिया मंदिर के बाजू में है ये अगर बुझाया नहीं गया तो मैं अपने रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया के तरफ से मोर्चा निकालूंगा और महानगर पालिका से सवाल करूंगा कि आप लोगों को जहाँ पे खड्डे ने वहाँ पे आप पत्थर डालते हो जहाँ खडे कब यहाँ के बनाएंगे अच्छे जल्द से जल्द यहाँ कल के खड्डे बुझाए जाए और अच्छे से अच्छा रास्ता बनाया जाए क्योंकि श्रद्धालुओं को दर्शन लेने के लिए दिक्कत नहीं होनी चाहिए इतना आपके चैनल के, के माध्यम से इस नगर को मैं निवेदन देता हूँ और यहाँ ही रुकता जय जा जय रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया पहले तो जय झूल मैं राहुल भल्लानी यहाँ पर दस दिन से चालिया चालू है सबसे बड़ा चालिया हमारे उलास नगर पाँच में लगता है पूरे वर्ल्ड में सबसे बड़ा पर हमारे रोडों की हालत देखकर तो ऐसा लगता ही नहीं है कि ये सबसे बड़ा चालिया मंदिर यहाँ है यहाँ पर बुजुर्गो को तकलीफ बच्चों को तकलीफ महिलाओं को तकलीफ पूरे रास्ते में सिर्फ खड्डे ही खड्डे हैं और कुछ नहीं है यहाँ पर चालिया साहब मेला इतना बड़ा लगता है चालीसवें दिन पे मटकी लगती है मटकी का त्यौहार रहता है सब लोग बिना चप्पल के आते और यहाँ रोडों की हालत ऐसी है कि उनके सब पैर में छाले पड़ जाएंगे तो मेरी यही दरखास्त है मास नगर कॉर्पोरेशन से कि ये रस्तों का कुछ करे और जल्द से जल्द वो रस्ते ठीक करे क्योंकि मटकी आ जाएगी तब तक ये अगर ऐसे ही रहेंगे तो हमारा त्यौहार में कोई दम नहीं रहेगा जय झूल शहरातील ताजा घड़ोड़ं संविधान सूत्र न्यूज सब्स्क्राइब करा और बेल आयकॉन क्लिक करा